अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू वर्ल्ड क्रिकेट स्पोर्ट यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप सब देखने वाले खैरियत से होंगे। आज था PSL 2024 का मैच जो कि रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में खेला जा रहा था और एक बार फिर वहां पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा क्योंकि वहां पर हुई तेज बारिश और उसके साथ ज़ालाबारी हुई और बहुत ज्यादा जो है फैंस वहां पर मैच देखने के लिए आए हुए थे और ना क्रिकेट स्टेडियम की छत थी। जो लोग अपने क्रिकेट बोर्ड के लोग थे, जो उन्होंने मेहमान खसूसी से जो है गेस्ट जिनको बुलाया हुआ था, खिलाड़ी वो तो आराम के साथ प्रोटोकॉल के साथ बैठ गए, लेकिन स्टेडियम में जो फैंस जो है वो मैच देखने के लिए आए हुए थे उनके ऊपर छत नहीं थी। शादी वाली जो चेयर थी उनको मंगवा कर लगाया गया था, चेयर का भी बंदोबस्त नहीं था और वहां से जब तेज बारिश हुई तो फैंस भागने लग गए। उनको कोई जो है कोई रिस्पॉन्स करने वाला नहीं था, इंतजामिया भी नहीं थी। उन फैंस बेचारे जो कि 3000, 3500, 4000, 5000 की टिकट लेकर जो है वह स्टेडियम में आए हुए थे। किसी ने अपने सर के ऊपर शापर बांध लिया, किसी ने अपने सर के ऊपर कुर्सी उठाकर सर के ऊपर रख ली। ये साथ मेरे पास वीडियो क्लिप मेरे पास लोगों ने बनाकर भेजे कि यार ये है आपका क्रिकेट बोर्ड। ये वीडियो आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं, तस्वीर भी मैं आपको सामने स्क्रीन पर दिखाता आ रहा हूं कि यार ये देख ले, ये ऐसा क्रिकेट बोर्ड होते हैं। आप अपने PSL को बहुत ही बड़ी फ्रेंचाइज, बहुत बड़ी लीग समझते हो और कहते हो कि हमने 2025 की जो चैंपियन ट्रॉफी है वो हमने पाकिस्तान में करवानी है। तो यार ऐसे कैसे आप पाकिस्तान में चैंपियन ट्रॉफी करवा सकते हैं? आपके पास इंतजामात भी नहीं है, आपके पास फैंस को बिठाने के लिए चेयर्स भी नहीं है। जब बारिश आ जाती है तो फैन चेयर के ऊपर से जो कपड़ा होता है चेयर्स के ऊपर से जो है कोई तो अपनी चेयर्स पूरी की पूरी चेयर्स अपने सर पे उठा लेती, क्योंकि उन बेचारों ने बचना भी होता है, उन्होंने बचना होता है। बारिश हो रही है, इतनी ज़ालाबारी हो रही है तो उन्होंने अपने सर तो नहीं फुरवाने, उन्होंने तो कहीं ना कहीं बचना है। तो इस वजह से यहाँ पर बहुत ज्यादा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की बदनामी हुई है। शेम ऑन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड। टॉप ट्रेंड चलाया जा रहा है कि यार क्रिकेट बोर्ड को अब सोचना चाहिए। मैं चाहता हूं कि यार मौसम नकवी जो कि अब जो है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो है चेयरमैन बने, वो बहुत अच्छे काम करते हुए आए हैं। जो जब वो वजीर आला पंजाब थे तो उसको इस पर नोटिस लेना चाहिए, उसको जो है इस पर नोटिस लेना चाहिए कि ये क्या इंतजामात है। ऐसे तो नहीं क्रिकेट होती। कराची में आपके पास कोई मैच देखने के लिए नहीं आ रहा, पिंडी में कुछ लोग आपके पास मैच देखने के लिए आ गए तो उनके इंतजामात नहीं है। अगर बारिश हो गई है तो उनके ऊपर छत भी नहीं है जिसके साथ जो है वो जाकर बैठे। वो बेचारे आए और वापस जो है बारिश के होते हुए वापस चले गए। और मुझे जहां तक पता चल रहा है कि इनकी टिकट्स भी जो है वो जो इन्होंने 5-5 हजार की ली हुई थी, 3000 की, 3500 की ली हुई थी, उनको जो है वापस भी नहीं किया जाएगा। बगैर मैच देखे उनके पैसे भी जाया हो जाएंगे। तो फिर कहां पाकिस्तानी फैन या PSL देखने के लिए आएंगे? कोई भी आपका मैच देखने के लिए नहीं आएगा। तो आपको यहाँ पर काम करना चाहिए। पिंडी क्रिकेट स्टेडियम, मुझे एक और याद आ गया जब इंटरनेशनल मैच खेला जा रहा था पिछले साल, इसी दिनों में जो है वो मार्च के अंदर पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड की सीरीज खेली जा रही थी। तो उस टाइम भी ऐसा हुआ था, बारिश आ गई थी और अवाम ने जो है वो चेयर्स अपने सर के ऊपर रखकर जो है वो अपने आप को बारिश से बचाया था। तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पूरा साल गुजर गया है लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने काम नहीं किया। वैसे हमारा क्रिकेट बोर्ड बहुत जो है बड़ा क्रिकेट बोर्ड है, दुनिया में मशहूर है, लेकिन ये पैसा पता नहीं कहां पे लगाते हैं। क्रिकेट पे तो ये कुछ भी इन्वेस्ट नहीं कर रहे। तो यार कमेंट में शेम ऑन PCB जरूर लिखें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलेंगे आपको नई वीडियो में। टेक केयर, बाय, अल्लाह हाफिज।